Hello friends, welcome to my channel English Fluency Quest. Today we are going to learn some sentences related to rain. क्योंकि बारिश का मौसम आ गया है. ओके सड़कों पर पानी भरा है. इसको हम इंग्लिश में बोलते हैं The roads are waterlogged. The roads are waterlogged. Next is हर जगह कीचड़ ही कीचड़ है. There is mud everywhere. There is mud everywhere. नेक्स्ट इज तुम्हारे जूते कीचड़ से भरे हुए हैं. योर शूज आर कवर्ड विद मड. योर शूज आर कवर्ड विद मड. नेक्स्ट इज पानी भरने की वजह से सड़कों पर गड्ढे नहीं दिखते. ड्यू टू वाटर लॉगिंग पॉट होल्स कांट बी सीन ऑन द रोड. ड्यू टू वाटर लॉगिंग पॉट होल्स कांट बी सीन ऑन द रोड. आसमान में काले बादल छा रहे हैं. काले बादल को बोलते हैं डार्क क्लाउड्स और स्टॉर्म क्लाउड्स. सो डार्क क्लाउड्स और स्टॉर्म क्लाउड्स आर मैसिंग और गैदरिंग इन द स्काई. डार्क क्लाउड्स और स्टॉर्म क्लाउड्स आर मैसिंग इन द स्काई. बहुत तेज बारिश हो रही है. इट्स पोरिंग डाउन या फिर इट्स बकेटिंग डाउन और सिंपल लैंग्वेज इट्स रेनिंग हैविली. इट्स पोरिंग डाउन, इट्स बकेटिंग डाउन और इट्स रेनिंग हैविली. आज बारिश होने की संभावना है. इट इज़ लाइकली टू रेन टुडे. इट इज़ लाइकली टू रेन टुडे और फ्लुएंटली बोलेंगे तो इट्स लाइकली टू रेन टुडे. 4 घंटे से भारी बारिश हो रही है. इट हैज़ बीन रेनिंग हैविली फॉर 4 आवर्स. इट हैज़ बीन रेनिंग हैविली फॉर 4 आवर्स या फिर इट्स बीन रेनिंग हैविली फॉर 4 आवर्स. नेक्स्ट इज बस थोड़ी बूंदाबांदी हो रही है. मतलब बहुत कम बारिश आती है. आप बोल सकते हैं इट इज़ जस्ट ड्रिजलिंग और स्पिटिंग. स्पिटिंग होता है बहुत कम, ड्रिजलिंग होता है उससे थोड़ी सी ज़्यादा. सो इट इज़ ड्रिजलिंग और स्पिटिंग. बाहर मत जाओ, तुम पर बिजली गिर जाएगी. डोंट गो आउटसाइड, लाइटनिंग विल स्ट्राइक यू और लाइटनिंग विल हिट ऑन यू. डोंट गो आउटसाइड, लाइटनिंग विल हिट ऑन यू और स्ट्राइक यू. आंधी और बिजली जो साथ आती है उस वाले तूफ़ान को हम बोलते हैं थंडर स्टॉर्म, लाइटनिंग स्टॉर्म और इलेक्ट्रिकल स्टॉर्म. थंडर स्टॉर्म, लाइटनिंग स्टॉर्म और इलेक्ट्रिकल स्टॉर्म. और जो रेत वाला तूफ़ान है उसको बोलते हैं सैंड स्टॉर्म और डस्ट स्टॉर्म. नेक्स्ट इज मैं तूफ़ान में फंस गई. इससे हम बोलेंगे आई गॉट कॉट इन अ थंडर स्टॉर्म. आई गॉट कॉट इन अ थंडर स्टॉर्म. आंधी कितनी देर तक और चलेगी. हाउ मच लॉन्गर विल द थंडर स्टॉर्म लास्ट. हाउ मच लॉन्गर विल द थंडर स्टॉर्म लास्ट. आज हवा में उमस हो रही है. देयर इज़ ह्यूमिडिटी और सल्ट्रीनेस और स्टिकीनेस इन द एयर टुडे. देयर इज़ ह्यूमिडिटी और सल्ट्रीनेस और स्टिकीनेस इन द एयर टुडे. नेक्स्ट इज तुम पूरे भीगे हुए हो. You are all drenched or all soaked. You are all drenched or all soaked. Next is जाओ कपड़े बदल लो नहीं तो बीमार हो जाओगे. Go change your clothes else you will get sick. Go change your clothes else you will get sick. Next is मुझे बरसात के दिन बिल्कुल भी पसंद नहीं है. I don't like rainy days at all. I don't like rainy days at all. क्या तुम्हें बारिश में भीगना पसंद है. डू यू लाइक टू गेट वेट इन द रेन. डू यू लाइक टू गेट वेट इन द रेन. नेक्स्ट इज मुझे वो सौंधी खुशबू पसंद है जो बारिश के बाद गीली मिट्टी से आती है. आई लव द पेट्रिकोर विच कम्स फ्रॉम वेट सॉइल आफ्टर रेनफॉल. आई लव द पेट्रिकोर विच कम्स फ्रॉम वेट सॉइल आफ्टर रेनफॉल. मुझे लगता है तुम्हें बारिश के रुकने का इंतज़ार करना चाहिए. I think you should wait for the rain to stop. I think you should wait for the rain to stop. Next is बारिश जल्द ही रुक जाएगी. It will stop raining soon. It will stop raining soon. Soon means जल्द. Next is मुझे लगता है मुझे ऑफिस के लिए निकल जाना चाहिए. I think I should leave for office. I think I should leave for office. नेक्स्ट इज बारिश फिर से आ गई तो. वॉट इफ़ इट स्टार्ट्स रेनिंग अगेन. वॉट इफ़ इट स्टार्ट्स रेनिंग अगेन. नेक्स्ट इज
छाता या रेनकोट ले जाओ अपने साथ। टेक एन अम्ब्रेला और अ रेनकोट विद यू। टेक एन अम्ब्रेला और अ रेनकोट विद यू। नेक्स्ट इज मुझे सर्द गर्म हो गई है। जो गर्मी में हमें जुकाम हो जाती है उसको हम बोलते हैं सर्द गर्म। सो आई कॉट समर कोल्ड। आई कॉट समर कोल्ड। समर कोल्ड एक कंडीशन होती है कोल्ड वाली जो हमें समर टाइम में हो जाती है, गर्मियों में होती है स्पेशली। लोग सोचते हैं कि जुकाम सिर्फ विंटर में होती है। मुझे बारिश में बाहर जाना पसंद नहीं है। आई डोंट लाइक टू गो आउट इन द रेन। आई डोंट लाइक टू गो आउट इन द रेन। आप पूछ सकते हैं रीज़न, क्योंकि हर जगह कीचड़ और गड्ढे ही होते हैं। बिकॉज देर इज़ नथिंग बट मड एंड पॉट होल्स एवरीवेयर। बिकॉज देर इज़ नथिंग बट मड एंड पॉट होल्स एवरीवेयर। पॉट होल्स बोलते हैं जो सड़क में गड्ढे होते हैं, बारिश के पानी की वजह से बन जाते हैं, उनको बोलते हैं पॉट होल्स। नेक्स्ट इज उसे इस भारी बारिश में स्कूल मत भेजो। डोंट सेंड हिम टू स्कूल इन दिस हैवी रेन। डोंट सेंड हिम टू स्कूल इन दिस हैवी रेन। नेक्स्ट इज तेज़ हवाएं आंधी तूफान का इशारा है। स्ट्रॉन्ग विंड्स आर द सिग्नल ऑफ थंडरस्टॉर्म। स्ट्रॉन्ग विंड्स आर द सिग्नल ऑफ थंडरस्टॉर्म। नेक्स्ट इज शायद कहीं बारिश हुई है। मे बी इट हैज़ रेन्ड समवेयर। मे बी इट हैज़ रेन्ड समवेयर। नेक्स्ट इज तेज़ हवाएं चल रही हैं, इसको हम बोलते हैं स्ट्रॉन्ग विंड्स आर ब्लोइंग। स्ट्रॉन्ग विंड्स आर ब्लोइंग। ब्लो मीन्स बहना, तो हवाओं के लिए हम चलना यूज़ करते हैं। ओके। लगातार 3 दिन से बारिश हो रही है। इट हैज़ बीन रेनिंग फॉर 3 days इन अ रो। इट हैज़ बीन रेनिंग नॉन स्टॉप फॉर 3 days। इन 2 तरीके से बोल सकते हैं। इट हैज़ बीन रेनिंग फॉर 3 days इन अ रो। डेज इन अ रो, मंथ्स इन अ रो, ये एक स्ट्रक्चर है, तो उसका वीडियो आप देख सकते हैं मेरे चैनल पे। लगातार 3 दिन करके सर्च कर सकते हैं। बाहर बिजली चमक रही है। लाइटनिंग इज़ स्ट्राइकिंग आउटसाइड। लाइटनिंग इज़ स्ट्राइकिंग आउटसाइड। नेक्स्ट इज़ बिजली गिरने के दौरान आपको सुरक्षित जगह पर रहना चाहिए। यू शुड स्टे एट सेफ प्लेसेस ड्यूरिंग लाइटनिंग। यू शुड स्टे एट सेफ प्लेसेस ड्यूरिंग लाइटनिंग। नेक्स्ट इज आज भी आसमान में काले बादल छाए हुए हैं। द स्काई इज़ ओवरकास्ट टुडे टू। द स्काई इज़ ओवरकास्ट टुडे टू और टुडे एज वेल। नेक्स्ट इज़ मेरे कपड़ों पर कीचड़ के छींटे पड़ गए। मड गॉट स्पैटर्ड ऑन माई क्लोथ्स। मड गॉट स्पैटर्ड ऑन माई क्लोथ्स। नेक्स्ट इज रेनकोट पहन लो, इसको हम बोलेंगे प्लीज़ पुट ऑन अ रेनकोट। प्लीज़ से हम रिक्वेस्ट कर सकते हैं। ओके, सो प्लीज़ पुट ऑन अ रेनकोट। नेक्स्ट इज पूरे दिन से रुक रुक कर बारिश हो रही है। इट हैज़ बिन रेनिंग on and off all day. It has been raining on and off all day. On and off means कभी रुकना फिर वापस स्टार्ट हो जाना, इस तरह से। मैं बाइक चलाते समय पूरी तरह भीग गया। I got soaking wet while riding the bike. I got soaking wet while riding the bike. आज मौसम सुहाना है। The weather is pleasant today. The weather is pleasant today means बहुत अच्छा है। नेक्स्ट इज ओले पड़ रहे हैं, इसको हम 2 तरह से बोल सकते हैं। इट्स हेलिंग और द हेल इज़ फॉलिंग। It's hailing or the hail is falling. Okay guys, that was all for today. I hope you like these sentences related to rain. And if you have any queries, then let me know in the comments. If you like the video, then please like and share it with others. And subscribe the channel if you haven't subscribed yet. Thanks a lot for watching. Have a good day.